इसने कितने पैसे दिए थे मुझे मारने के लिए? 1 करोड़। मैं 2 करोड़ देता हूं, मारो इसे। खत्म। एरिया में अपना बहुत वसब है। आपकी शक्ल देख के मैं गम खा गया, नहीं तो आवाज देता था ना 500 छोकरे जमा हो जाते। Super Mama, ready? Ready? 1, 2, 3, 4. उस हरामी को हमें मिटाना है। गोली नहीं मारेंगे साले को। आज इसको कौन सी स्टाइल में मारेंगे? आज इसको सागर गोस्वामी की स्टाइल में मारेंगे। ए, तू भी नाच। नहीं मत कर वो। हीरो बनने का बहुत कीड़ा इन लोग को। हाँ? अब मैं यहाँ से जाऊंगा तो तू भागेगा पुलिस के पास, पेपर वाले के पास, मिनिस्टर के पास, बोलेगा कि मैंने जबरदस्ती लिया ना घर तेरा। एरिया में अपना बहुत वसब है। आपकी शक्ल देख के मैं गम खा गया, नहीं तो आवाज देता था ना 500 छोकरे जमा हो जाते। ये मेरा भाई है दिलावर। इसके सामने नजर या जबान ऊंची मत करना। कमाल करते हो यार। पुलिस वाले को ठोकने का अंजाम पता है क्या है? 21 साल जेल और ठुकाई अलग से। अरे आला सिंबा आला। ए रुक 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 रुक, इसको शाहरुख खान की स्टाइल में ठोकेंगे। आज मैं कई दिन से देख रहा हूँ टिकटॉक पर लोग हाथ से गोली मार रहे हैं, मैं भी मारूंगा। ठिच क्यों, ठिच क्यों। वो बोलते हैं ट्रिगर। इस पे इससे उंगली रखी और तान दिया जिस पे तानना है। हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल। इसने कितने पैसे दिए थे मुझे मारने के लिए? 1 करोड़। मैं 2 करोड़ देता हूं, मारो इसे। हेलो भाई, मैंने आपको व्हाट्सएप पे एक फोटो सेंड किया है। वो लड़का मुझे डेली परेशान करता है, प्लीज चेक करोगे क्या? ओके बाय। सच बोलूं सर, जब तक ये रेपिस्ट लोग को अपन पुलिस लोग ठोकते नहीं ना, तब तक कुछ नहीं बदलेगा सर। अरे आला सिंबा आला। सरदार खान नाम है हमारा, बता दीजिएगा सबको। बॉम्बे का नया बाप मणिया सुर। कैसे लग रही हूँ मैं? ये मेरे हस्बैंड है, बताओ कैसे लग रहे हैं हम दोनों? तुम बहुत प्यारी लग रही हो। ये साला जमा नहीं अपने को। अब दूल्हे का सेहरा सुहाना लगता है। प्यार दे, लोगों के साथ अच्छी तरह पेश आना शुरू कर, वरना मारा जाएगा। तू किसको भाषण दे रहा है कालू भाई को? मैं जो चाहे करूं, जिसे चाहे मार। अरे आला सिंबा आला। आज कुछ अलग करते हैं। बोल वे, किसके स्टाइल में मारूं? अक्षय कुमार के। हाँ। ओ सेठ, हम है सीधे साधे। ये गलियां ये चौबारा, यहाँ आना ना हमारा। ये गलियां ये मुंबई पे राज करता हूं मैं, मुंबई पे। ये समझाना, इसको समझाना।
मारेंगे और जरूर मारेंगे, लेकिन वो बंदूक भी हमारी होगी, गोली भी हमारी होगी और वक्त भी हमारा। हमको जानते हो या हम भी दें इंट्रोडक्शन? बॉम्बे का नया बाप मणियासुर। सरदार खान नाम है हमारा, बता दीजिएगा सबको। हम शरीफ क्या हुए, पूरी दुनिया ही बदमाश बन गई। पहला दिन नहीं होता ना तो मोहम्मद अली रोड के कसाई खाने में इसका गोश्त बिकता। अपनी गली है भाई, अपनी गली में तो हर कोई शेर होता है। बोला था इसके 60 आदमी आने वाले हैं। इसके लिए तो मेरा एक ही आदमी बहुत है। तू नहीं, तू जा। आजा आजा आजा।